दोस्तों गैस चूल्हा की इस वीडियो में हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। आपके भी गैस चूल्हा में जैसे ही हम यहाँ पर गैस की नॉब को ऑन करते हैं और लाइटर से इस तरह से चालू करते हैं, तो चालू करने के बाद ये जो नॉब होती है इसको धीरे धीरे करके अगर हम कम करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो गैस है वो बिल्कुल बंद हो जाती है। इस तरह की प्रॉब्लम आपके चूल्हे में आ रही है तो कैसे बहुत सिंपल तरीके से आप ठीक कर पाएंगे, इस वीडियो में हम गाइड करते हैं। तो इसके लिए हमें सिंपल सबसे पहले गैस के पास जो रेगुलेटर है उसे हमें बंद करनी होगी। गैस सिलेंडर से रेगुलेटर को अलग करना होगा। तो हम गैस चूल्हा से रेगुलेटर को अलग कर लिए हैं। इसके बाद तो प्रॉब्लम होती है यहाँ पर, क्योंकि जब हम यहाँ पे देखते हैं तो ये आप देख रहे हैं कि इसमें काफी सारी चीट जैसे ये काली काली सी जो है मैल इसमें लगी हुई है। दोस्तों यहाँ पर जो नट लगी है उसको एकदम ज्यादा भी टाइट नहीं करनी है, ना ही ये लूज रहे, बिल्कुल ये फिक्स होनी चाहिए यहाँ पर। चलिए अब हम यहाँ पे गैस को चालू करके देखते हैं कि इसकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ या नहीं। गैस की जो रेगुलेटर है उसको लगा दिया है। चलिए गैस को चालू करके देखते हैं कि हमारी जो गैस में जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया या नहीं। तो चलिए ये जो बटन है इसको हम ऑन करते हैं घुमाकर। अब लाइटर जलाते हैं तो लाइटर जलाने से गैस अच्छे से जलने लगी। अब हम कम करके भी देख लेते हैं। तो इस तरह से हम इसको बिल्कुल कम करते हैं। ये देखिए पूरी लास्ट तक हमने इसको घुमा दिया, उसके बाद भी हमारी गैस है बिल्कुल कम हो गई है, लेकिन यहाँ पर बंद नहीं हुआ। तो इस तरह से बिल्कुल सिंपल तरीके से आप भी घर में अपनी गैस में प्रॉब्लम आ रही होगी उसको सॉल्व कर सकेंगे। हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपनों के साथ शेयर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में।